Today we will be learning and viewing some examples of the subquery. Subquery means what? A query which is part of some other query. It is also called inner query, nested query, or subquery, or even it is called correlated queries. Now let us see the example of these queries. List detail of employees of Ram's department. Now here what we have to find, we have to find the detail of the employees who are from Ram's department. The table which we are considering are the tables department and employee. Department has department number, department name and location, LOC, that is location. Employee table has employee number, employee name, job, MGR, that is manager, hire date, that means उसने कब join किया था, SAL, that is salary, COMM, that is commission, and department number. So this query is divided into two parts. First we have to find, first part is we have to find department number of Ram's department. क्योंकि हमारे पास नाम जो है एम्प्लॉय का वो एम्प्लॉय टेबल में है, एंड डिपार्टमेंट का लिस्ट जो है, डिपार्टमेंट नंबर जो है, वो डिपार्टमेंट नंबर कौन सा है हमको फाइंड करना पड़ेगा ना एम्प्लॉय के लिए. सो द क्वेरी विल बी सिलेक्ट डिपार्टमेंट नंबर फ्रॉम EMP वेयर ई नेम इक्वल्स टू राम. राम का डिपार्टमेंट नंबर हमको फैच कर लेना है. फिर अब हमें डिपार्टमेंट नंबर मिल गया है तो इससे हम क्या फाइंड कर सकते हैं, सारे एम्प्लॉयज़ की डिटेल जो कहाँ वर्क करते हैं, राम के डिपार्टमेंट में वर्क करते हैं. सो सेकेंड पार्ट इज़ व्हाट, गेट द डिटेल ऑफ एम्प्लॉयज़ ऑफ राम्स डिपार्टमेंट. सो वी कैन राइट दिस थिंग, इनर क्वेरी वी गॉट, दिस इज़ द इनर क्वेरी. नाउ द मेन क्वेरी, सो सिलेक्ट स्टार फ्रॉम EMP वेयर EMP नॉट इक्वल, सॉरी ई नेम नॉट इक्वल्स टू राम. अब हमें राम नहीं चाहिए, राम के बाकी के जो फ्रेंड्स हैं उनकी डिटेल चाहिए. एंड डिपार्टमेंट नंबर इन, एंड दिस इज द कंडीशन. सो दिस विल गिव द लिस्ट ऑफ ऑल द एम्प्लॉयज बिलोंगिंग टू राम्स डिपार्टमेंट. नेक्स्ट क्वेरी इज लिस्ट डिटेल ऑफ डिपार्टमेंट्स दैट हैव एटलीस्ट वन एम्प्लॉय. नाउ हियर वंस अगेन देर आर टू क्वेरीज, टू पार्ट्स. फर्स्ट इज वॉट, you have to fetch, once again the tables are department table and EMP table. The two parts, first part is find department name that has at least one employee. अब हमें क्या find करना है, ऐसा department जिसमें at least एक employee हो. और एक employee होने का मतलब क्या है कि एक जो department number है वो कहाँ exist होना चाहिए, employee table में exist होना चाहिए. अगर एम्प्लॉय टेबल में डिपार्टमेंट नंबर एग्जिस्ट करता है तो उसका मतलब एक एम्प्लॉय है ही उस डिपार्टमेंट के अंदर. तो जस्ट सिंपल क्वेरी विल बी सिलेक्ट डिपार्टमेंट नंबर फ्रॉम EMP, नथिंग मोर देन दैट. इफ डिपार्टमेंट नंबर डज नॉट एग्जिस्ट इन EMP टेबल, इट मीन्स दैट देर इज नो एम्प्लॉय वर्किंग इन दैट डिपार्टमेंट. सो वी हैव जस्ट रिटन सिलेक्ट डिपार्टमेंट नंबर फ्रॉम EMP. सेकेंड पार्ट इज वॉट, we have to get the details of the department. Now we got at least department where at least one employee is there. So now the rest of the thing is we have to fetch the detail of such department. So the main query will be select star from department where department number in, and select this. We are just joining the two queries, and the where condition is department number in. Why we are using in? To remove the error of multiple rows returned by the inner query. Now next is list details of the employees of department number 20 that have salary greater than that of an employee of department number 10. अब हमें क्या चाहिए, ऐसे employees की detail चाहिए जिनकी salary at least कोई भी employee जो है department number 10 में है उसकी salary से थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए. So first part will be what? First part will be salary of the employee of department number 10 हमें find करना है. So that will be select salary from EMP where department number equals to 10. So we are getting the salary of all the employees of department number 10.
and from these employees' salary, any salary can be greater of department number 20. Second part is what? Get the details of the department number 20 and salary that is more than that of employee of department number 10. So the main query will be select star from EMP where department number equals to 20. Department number compulsory kya hona chahiye? 20 hona chahiye. And salary must be greater than that of employee of department number 10. Lekin koi bhi employee ki salary se zyada. Any employee. So what we have to use the clause? We have to use the clause any. Kisi bhi salary se zyada honi chahiye. Next is list detail of employees who were the first to join the company. जिन्होंने सबसे पहले कंपनी ज्वाइन किया है. वंस अगेन विच इज द टेबल. हियर देयर इज ओनली वन टेबल. इट इज नॉट कंपल्सरी दैट द क्वेरी विल बी वर्किंग फ्रॉम टू टेबल्स. इट विल बी कंसिडरिंग टू टेबल्स. इट मे बी पॉसिबल दैट द क्वेरी इज फेचिंग द डेटा फ्रॉम अ सिंगल टेबल बट द कंडीशन इज डिपेंडिंग ऑन सम अदर क्वेरी. सो वी हैव टू यूज सब क्वेरी. तो यहाँ पर हायर डेट क्या होनी चाहिए? मिनिमम होनी चाहिए. मिनिमम होनी चाहिए का मतलब क्या है? वो उसने सबसे पहले ज्वाइन की होगी कंपनी. तो फर्स्ट पार्ट इज व्हाट? फाइंड मिनिमम हायर डेट. दैट इज सिलेक्ट मिन हायर डेट फ्रॉम ईएमपी. हमें मिनिमम हायर डेट मिल गई. अब हमें क्या करना है? डिटेल्स फाइंड करनी है. किस एम्प्लॉयज की? जिन्होंने सबसे पहले ज्वाइन किया है. तो हायर डेट क्या होनी चाहिए? मिनिमम होनी चाहिए. सो इट विल बी गेट द डिटेल्स ऑफ एम्प्लॉय हु आर फर्स्ट टू ज्वाइन. सो द क्वेरी विल बी सिलेक्ट स्टार फ्रॉम ईएमपी वेयर हायर डेट इक्वल्स टू सिलेक्ट मिनिमम डेट. डेट तो मिनिमम ही होगी. कोई एक पर्टिकुलर डेट ही मिनिमम होने वाली है. इसीलिए हमने यहाँ पर क्या लिया है? इक्वल टू लिया है. इन नहीं लिया है. यू कैन ऑल्सो यूज इन इंस्टेड. Next is list detail of employees, detail of departments in which there are more than two distinct jobs. अब हमें ऐसे department को find करना है जहाँ पे at least दो job, visual and independent two jobs होने चाहिए. Common jobs नहीं होने चाहिए. That means clerk लग 10 बार आ रहा है तो उसका मतलब क्या है? एक ही unique job है. And manager है वो, that is second unique job. So we have to find the departments in which there are more than two unique jobs. So first part is what? What is the first part? Find department number with two distinct jobs. And हमारे tables यही हैं, department and EMP. So the query will be select department number from EMP. Now we have to find department wise find करना है और हर department में check करना है दो डिस्टिंक्ट जॉब है कि नहीं. तो हमें ग्रुपिंग करनी है एंड साथ में उसके अंदर एक कंडीशन भी डालनी है कि दो जॉब होने चाहिए. सो द क्वेरी विल बी अ ग्रुप बाय क्वेरी विद द कंडीशन. सो सिलेक्ट डिपार्टमेंट नंबर फ्रॉम ईएमपी ग्रुप बाय डिपार्टमेंट नंबर हैविंग काउंट डिस्टिंक्ट जॉब ग्रेटर देन टू. टू से ज़्यादा होनी चाहिए. एंड सेकेंड पार्ट क्या होना चाहिए? गेट द डिटेल ऑफ डिपार्टमेंट विद टू डिस्टिंक्ट जॉब्स. वी गॉट द डिपार्टमेंट नंबर हैविंग टू डिस्टिंक्ट जॉब्स. नाउ वी हैव टू कनेक्ट दिस इनर क्वेरी विद द मेन क्वेरी. तो सिलेक्ट स्टार फ्रॉम डिपार्टमेंट विद डिपार्टमेंट नंबर इन. अब यहाँ पर हमने इन क्यों यूज किया है? बिकॉज देर माइट बी पॉसिबिलिटी दैट देर आर मोर देन टू डिपार्टमेंट्स इन विच देर आर टू डिस्टिंक्ट जॉब्स. ओके, सो थैंक यू. खुश रहो, मस्त रहो, स्वस्थ रहो. हैप्पी लर्निंग.